खर्राटे की समस्या से बचने के लिए छोटे से टिप्स देता हूँ, टिप ऑफ द डे, कि आपको जिनको भी खर्राटे की समस्या है तो इनको इस तरीके से नाक को क्लॉकवाइज करना है, नीचे से ऊपर तक क्लॉकवाइज करना है, नीचे से ऊपर तक 1 मिनट तक ये क्लॉकवाइज करना है और धीरे धीरे करना है। कोई दर्द नहीं होना चाहिए, आराम से आपने करें। दूसरा है कि आप जिनको भी खर्राटे आते हैं तो उनको सुबह और शाम को, यानी कि जब आप सो रहे हो, सोने से पहले देसी गाय का घी 2 बूंद इस नाक में डालिए, 2 बूंद इस नाक में डालिए, और नहाने के बाद सब कुछ तैयार होने के बाद 2 बूंद इस नाक में डालना है, 2 बूंद इस नाक में डालना है। 21 दिन लगातार करना है और आप देखेंगे कि खर्राटे वाले व्यक्ति की खर्राटे धीरे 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 कम होते चले आ रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।